आपका हार्ट सर्जरी सब हो गया ना? कहाँ करे आप पहले? बीएम बिरला में करवाए थे सर। बिरला में? हाँ, कोलकाता में। उसका रिपोर्ट है आपके पास? तब हमने आपको यहाँ से चेन्नई भेजा था ना जी। आप जाके फिर वहां से रेल के थ्रू हमने जब किया तो हाँ। बीएम बिरला में हो जाएगा। अच्छा, तो इलाज था सर, तो वही करवा लिया। वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा हो गया तो बस यही चाहिए। अभी का एको ही है। So we're very happy to have this kid here because they came to us. आप पहले कब आए थे? 6 महीने पहले? 10 जुलाई को आए थे। तो मतलब अभी अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और एक साल हो गया। So it's about 15 months before they'd come here with their baby, full of hope to get the cleft lip done. But our pediatrician and cardiologist found out that the child had major issues with the heart. So we referred the patient for getting all of that done. The baby is back now. We're scheduling surgery today, this evening. You can have a look at the cutie. He's just got a lip. But you know, in order to get this lip done, we have to make sure that the cardiac condition of the patient is good. So the patient takes, there's no risk. And right. So he's got some letters from the cardiologist saying that his cardiac function is pretty good and he can undergo surgery. We're anyway going to work him up. Our team is going to see him before we take him up for surgery. Report acha dikha raha hai ki surgery sab acha hua hai ha. To aaj hamare doctors dekh lenge aur agar sab kuch वैसे है नॉर्मल तो शाम तक 5 o'clock तक सर्जरी करेंगे। सर्जरी के लिए 1 घंटा नहीं लगेगा, उससे पहले पूरा नॉर्मल हो जाएगा। 5 दिन रहोगे, 5वां दिन स्टिच है, जो ग्लू है सब कुछ निकाल देंगे और 6ठा दिन आप जाने के लिए रेडी हैं। ठीक है? तो खाना पीना दे पाओगे आप सर्जरी के 3 घंटे के बाद ही दे पाओगे आप? क्या रोटी नहीं मिलता है? वो देना पड़ेगा आपको, सेरेलैक सब देना पड़ेगा सर्जरी के। वो खिलाओ 2-4 दिन। अच्छा, खिला सकते हो, कुछ नहीं होता, सर्जरी के बाद खिला सकते हो। बड़ा हो गया ना काफी अभी। हाँ, कुछ नहीं होगा। बदमाशी भी करने लगा वो, करेगा ज्यादा बदमाशी सर्जरी के बाद भी। हाथ लगाएगा, ये करेगा, तो थोड़ा ध्यान से देखना आपको। तो बच्चे थोड़ा बड़ा हो जाते हैं ना, तो थोड़ा मुश्किल होता है ये एज में। हमारे स्टाफ भी देखेंगे। हाँ वही ना, अब ये भी लगाएंगे इसको। ऑपरेशन में जब पैर में लगा था ना, पूरा खोल के फेंक रहा था। वही तो आप अभी भी करेंगे, आपको थोड़ा एक्स्ट्रा केयर देखना पड़ेगा, क्योंकि खोल के फेंकेंगे, एक और बार लगाएंगे, फिर उसको दर्द होगा, प्रॉब्लम है। हम भी आपको हेल्प करेंगे, आप फिक्र मत करो। ठीक है, शाम को मिलते हैं वापस। ओके, हम लोग होटल जा सकते हैं? अभी नहीं जाना आपको होटल, क्योंकि पीडियाट्रिशियन आएंगे, पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट देखेंगे। होटल जाना नहीं अभी? नहीं, अगर शाम को होगा तो अभी 1 बजे होने वाला है, कहाँ जाओगे होटल अभी? अभी लास्ट हम लोग 1:15 इसको खिलाएं तो मत खिलाना कुछ भी, लेकिन उस नहीं नहीं खिलाना, कुछ नहीं खिलाना आगे से, लेकिन पहले डॉक्टर सब देख लेने दो एक बार, और अगर क्लियरेंस हो जाता है, हो जाना चाहिए, 5 बजे हो जाएगा सर्जरी, 5:30 बजे। आप नहीं जाना, कहीं यहीं पर रहना। ठीक है, चलो आपसे वापस मिलता हूँ बाद में। ओके बाय। Case of a unilateral incomplete cleft lip, and you see this baby is quite big, and that is because the surgery was deferred earlier because he had some cardiac issues, but now is all hale and healthy and scheduled for a chiloplasty. It's an isolated cleft lip. The baby doesn't have to come for any other further surgeries hereafter. No cleft alveolus, no cleft palate, an isolated cleft lip only. So this is going to be the first and the last surgery for him, and we are going to shift him shortly.
Right side and cleft lip, as you can see. I'm going to be doing a Millard's variant muscle based repair. Thank you, sir. Sir, take care. Okay. All is good. All is good. You can take care. His good mother, good father. He has done a heart surgery for him. It's a big surgery. Huge surgery. This is nothing. Huh? That heart surgery is a big, big surgery. All right, so we have this munchkin right here who's running away. And he always runs away when he sees. So that is POD4 of following a chiloplasty, a cleft lip repair. This baby is quite big, almost 2 years of age, 1 year, 10 months or so. And the reason we've operated him late is because he had some cardiac issues earlier. But now baby's all hale and healthy. कहाँ पे गिरा था सब कौन आया यू सॉ वेयर वाज एनी कट इज देयर राइट रोल रीजन इज इट ओपनड अप और व्हाट हां कुछ भी हो रहा था लिटिल बिट ओपनड अप आई थिंक दैट एरिया थोड़ा सा खुला है वहां पे थोड़ा सा गैप है ठीक है बेटा बेटा विल पुट अ 50 रैपिड एंड नॉट रिमूव सेंड देम ऑफ दैट विल रिमूव एक स्टिच तो लगाना चाहिए बेटर है करेक्टली यहाँ पे थोड़ा सा गैप है ना अगर गैप होता है इतना तो क्या होगा ना वहां पे थोड़ा दाग थोड़ा मोटा रहेगा विल जस्ट पुट दैट कर दे आज कर देंगे आपको टेंशन नहीं क्या कर सकते हैं लग गया तो करना है अभी एक स्टिच डालेंगे 50 रैपिड जो स्टिच लगेगा वो निकालेंगे नहीं अपने आप निकलेगा आप गांव जाके ना आपके शहर जाके उसको पानी में पिघल के ऐसा ऐसा करो वो एक हफ्ते में वो पिघल के निकलेगा अलग टाइप का स्टिच लगाएंगे वहां पे ठीक है ना और जो यहाँ पे एक स्टिच है वो आज निकाल देंगे वहां पे प्रॉब्लम नहीं है अभी यहाँ पे प्रॉब्लम हुआ है वो गया हाँ आपको ध्यान से देखना है ना पहले से बोल रहे थे ये प्राइम है ना ये लोग ऐसे होते हैं बच्चे इनको नहीं छोड़ना अकेला ये सोच के मैं आपको टेप लगा के भेजा था याद है फिर भी आपने कर दी भीड़ में रहते रहते हो गया थोड़ा सा ठीक है कुछ नहीं अभी सही करेंगे नहीं मलम नहीं लगाए तो कुछ नहीं होता छोड़ के लगना चाहिए
आप घर पहुंच के इसको निकाल के मलम लगा सकते हो बस, अभी उसका क्या जरूरत है।